निकालने जा रही हूँ। पहले हम दही बल्ले का पानी निकालेंगे। हमने सबका पानी निकाल दिया। अब हमें क्रश कर देना है। दही डालेंगे। अब हमने सारे मसाले डाल दिए इसमें। अब ये नमकीन डालेंगे। अब हमने सारी रेसिपी तैयार हो गई है। अब हमने इसको पूरा थोड़ी सी चटनी डालनी है और ये हमने अब ये दही बल्ले तैयार हो चुके हैं। आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और आपको अगर घंटी बेल को दबा दीजिए ताकि आप हमारी तो देख सकें।